أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. جس دن اس دولت کو جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا پھر اس سے ان لوگوں کی پیشانیاں اور ان کی کروٹیں اور ان کی پیٹھیں داغی جائیں گی اور کہا جائے گا کہ یہ وہ تمہارا خزانہ جو تم نے اپنے لیے جمع کیا تھا اب چکھو اس خزانے کا مزہ جو تم جوڑ جوڑ کر رکھا کرتے تھے. حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 مہینے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی کتاب لوح محفوظ کے مطابق اس دن سے نافذ چلی آتی ہے جس دن اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا تھا. ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں. یہی وہ دین کا سیدھا سادہ تقاضا ہے, لہذا ان مہینوں کے معاملے میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو اور تم سب مل کر مشرکوں سے اسی طرح لڑو جیسے وہ سب تم سے لڑتے ہیں, اور یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ متقی لوگوں کے ساتھ ہے. سورہ توبہ کی 35 اور 36 دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. پہلے آپ کے سامنے یہ عرض کیا جا چکا ہے کہ ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ نے خطاب کر کے فرمایا تھا اوپر کی آیت میں, یعنی 34 نمبر کی سورہ توبہ کی, اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اے ایمان والوں, یہودیوں اور نصرانیوں کے رہنما اور پیشوا مقتدی غلط طریقوں سے مال کو حاصل کر کے غلط طریقوں سے جمع کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے راستے سے وہ لوگ روکتے ہیں اور اللہ کے راستے میں مالوں کو خرچ نہیں کرتے, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو سخت ترین عذاب کی بشارت سنا دیجئے. اس وقت جو سورہ توبہ کی 35 نمبر کی آیت پڑھی گئی ہے اس آیت کریمہ میں ان لوگوں کی سزاؤں کو بیان کیا گیا ہے جو لوگ مالوں کو جوڑ جوڑ کر رکھتے ہیں اور اپنے مالوں کی زکوٰۃ نہیں نکالتے, اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, اس کی سزا کو اللہ نے بیان کیا ہے. کیا اس کی سزا بیان کی ہے؟ کہ وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں مالوں کو خرچ نہیں کرتے, قیامت کے دن اس کے مالوں کو اللہ تعالیٰ سونے کو, چاندی کو, روپیوں کو پترے کی شکل میں بنائیں گے اور بنا کر کے اس کو جہنم کی آگ میں اس کو تپائیں گے اور تپا کر کے اس کی پیشانیوں کو, اس کی پیٹھوں کو, اس کی پشتوں کو, اس کی کروٹوں کو, ان سونے چاندی کے پیسے جو آگ کے بنائے گئے اس سے اس کو داغا جائے گا اور اسے کہا جائے گا اس کی تکلیف کو مزید بڑھانے کے لیے, دیکھو وہ تمہارا جمع کیا ہوا مال ہے جو تم نے دنیا کے اندر جمع کیا تھا اور جمع کر کر کے جوڑ جوڑ کر کے رکھا کرتے تھے, وہ اس مال کے جمع کرنے کی سزا ہے. آج تم اس مال کے جمع کرنے کی جو ہے سزا اور اس کا مزہ چکھو, چنانچہ اس کو داغا جائے گا. علماء نے لکھا ہے کہ اس کی پیشانی کو اس لیے داغا جائے گا کہ سوال کرنے والا فقیر غریب لوگ جب مانگنے کے لیے آتے ہیں تو سب سے پہلے پیشانی پر بل پڑتے, اس کی پیشانی پر بل پڑ جاتے اس کو دیکھ کر, تو اللہ تعالیٰ اس کی پیشانی کو داغیں گے, اس کی پشتوں کو, اس کی پیٹھوں کو داغ کر کے اس کی تکلیف کو بڑھائیں گے اور اسے کہا جائے گا دیکھو یہ پیسہ تم نے دنیا کے اندر جمع کیا تھا, جوڑ جوڑ کر کے تم نے رکھا تھا, اس کی سزا تم آج چکھو. اس کے بعد پھر جو دوسری آیت کریمہ پڑھی گئی ہے سورہ توبہ کی 36 نمبر کی آیت,
उस आयत करीमा के अंदर अल्लाह तआला फरमाते हैं 12 महीने हमारे यहाँ जो 12 महीने हैं मुहर्रम सफर रबीउल अव्वल रबीउल आखिर जमादिउल अव्वल जमादिउल आखिर रजब शाबान रमजान शव्वाल ज़िलक़ादा ज़िलहिज ये 12 महीने ये 12 महीने किसी इंसान ने नहीं बनाए बल्कि अल्लाह ताला ने जिस रोज आसमानों को जमीनों को बनाया उसके साथ साथ ये 12 महीने भी अल्लाह ने पैदा किए। गोया कि ये 12 महीने अजल से हैं, जमीन आसमान जब बने उसके साथ साथ ये 12 महीनों को भी अल्लाह ताला ने पैदा किया। असल में जाहिलियत के ज़माने में एक रस्म बद थी, उस रस्म बद की तरदीद के लिए अल्लाह ताला ने ये जो है इसके अंदर बयान किया है। रस्म बद क्या थी? जाहिलियत के ज़माने में ये काफिर लोग क्या करते थे, हुरमत वाले महीने, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं 4 महीने हुरमत वाले हैं यानी मोहतरम एहतराम करने वाले, कौन कौन सा महीना? ज़िलक़ादा ज़िलहिज्जा मुहर्रम और रजब के महीने, ये 4 महीने अल्लाह ताला ने हुरमत वाले बनाए थे। इन 4 महीनों में लड़ाई करना क़िताल करना जंगो जिदार करना उसके ऊपर हराम करार दिया गया था, लेकिन वो लोग क्या करते थे जब किसी से इनकी लड़ाई होती थी तो ये लोग अगर 4 महीने बीच में आ गए यानी जिन महीनों में लड़ाई करना हराम था जंग करना हराम थी उन वो महीने अगर उनके लड़ाई के दरमियान आ जाते थे तो वो लोग क्या करते थे, अपनी मर्जी से उस महीने को आगे बढ़ा देते थे। मिसाल के तौर पर मुहर्रम में लड़ाई होती थी उनकी तो जी किसी ऐसे महीने में जिसमें लड़ाई करना हराम होता था वो क्या कहते थे, भाई देखो ये मुहर्रम का महीना नहीं है, मुहर्रम का महीना अगला महीना है। फिर अगर अगले महीने में भी लड़ाई होती थी ख़त्म नहीं हुई लड़ाई तो क्या कहते थे, भाई नहीं अगला महीना ये कायदा का है, अगला महीना ज़िलहिज का है। इसी तरीके से हज के ज़माने में अगर उनके कारोबार में हज अगर रुकावट बनता तो हज को वो लोग आगे पीछे कर देते थे, भाई देखो अगले महीने में हज होगा या उसके अगले महीने में हज होगा। अपनी मर्जी से ये लोग महीनों को आगे पीछे करते रहते थे। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, अपने नफ्सों पर जुल्म मत करो तुम, ये जो तुम महीनों को आगे पीछे कर देते हो ये आगे पीछे करने से वो आगे पीछे नहीं हो जाते। अल्लाह ताला ने जिन महीनों को हुरमत वाला बनाया है वो हुरमत वाला महीना हमेशा से है, और उन महीनों में लड़ाई करना कितार करना चोरी डकैती करना किसी दुश्मन को मारना ये तुम्हारे लिए गलत है। तुम ये जो काम कर रहे हो कि लड़ाई के महीने को तुम आगे पीछे कर दे रहे हो, ये महीना आगे हो गया वो महीना आगे हो गया, ये तुम अपने नफ्सों पर जुर्म कर रहे हो और ये जुर्म करना तुम्हारे लिए किसी भी तरीके से मुनासिब नहीं है। लेकिन ये बात याद रखना चाहिए कि ये हुरमत वाले महीने जिसमें जंगो जिदार कत्ल क़तार करना हराम था ये पहले था, बाद में ये हुक्म मनसूख हो गया। अब जो है अगर कोई लड़ाई का मौका आया ज़िलक़ादा में ज़िलहिज्जा में मुहर्रम में रजब में तो अब लड़ाई कर सकते इस्लाम के लिए, अपनी ज़ात के लिए नहीं इस्लाम के लिए लड़ाई कर सकते, ये हुक्म पहले था बाद में इस हुक्म को अल्लाह ताला ने मनसूख कर दिया। फिर अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, बेहतरीन अंजाम जो है बेहतरीन ठिकाना जो है किसके लिए, मुत्तकीन के लिए, तकवा इख्तियार करने वालों के लिए। और ये बात मैं इसी मजलिस में बार बार अर्ज कर चुका हूँ कि अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर तकवे की बेशुमार मकामात पर तस्किरा किया, फजीलत बयान की है, यानी अल्लाह से डरना बच बच कर डर डर कर जिंदगी गुजारना ये है तकवा। शरीयत के मुताबिक शरीयत के तकाजों पर चलना, अल्लाह से डरना, किन चीज़ों का अल्लाह ताला ने हराम करार दिया किन चीज़ों का अल्लाह ताला ने हलाल करार दिया है, जिन चीज़ों से बचने का हुक्म उन चीज़ों से बचना, जिन चीज़ों के करने का हुक्म उन चीज़ों को करना, यही है तकवा। इसके अंदर एक और नसीहत जो ऊपर की आयत में बयान किया गया है, बुख्ल की मजम्मत। ये बुख्ल असल में आयत करीमा नाजिल हुई है यहूदी उलमा की मजम्मत में, लेकिन अगर कोई आज भी बुख्ल करे और पैसों को जोड़ जोड़ कर रखे और पैसों की ज़कात न निकाले तो उनका भी वही अंजाम होगा जो यहूदियों का और नसरानियों का अंजाम होगा। असल में आयत करीमा तो नाजिल हुई है यहूदी उलमा पेशवा और उनके अहबार और रुहबान के बारे में कि वो लोग ऐसा करते थे जमा कर करके रखते थे, गलत तरीक़ों से माल को हासिल करते थे, अल्लाह के रास्ते में मालों को खर्च नहीं करते थे। अगर ये बुख्ल
मुसलमानों में भी पाया जाएगा। और असल में मुसलमानों को बताया गया है कि देखो उन लोगों ने जैसा काम किया वैसा तुम मत करना। उसने बुख्ल किया, मानों को जोर जोर कर रखा, तुम मानों को जोर जोर कर मत रखो, बल्कि माल के जो हुकूक के वाजिबा हैं, जिन जगहों पर माल को खर्च करना है और माल के बाद जो जकात फर्ज हुई है, उन मालों की जकात को अदा करो, बाकी माल को तुम रख लो। रखने में कोई मजायका नहीं है, रखना कोई हराम नहीं है, लेकिन कब? जब उन मालों की जकात तुम अदा कर दो, जकात की अदायगी के बाद माल बचे तो उसको तुम जमा करके रख लो, तुम्हारे लिए नाजायज नहीं है। तो मुसलमानों को भी इसके अंदर खिताब किया गया है। नाजिल होने के अतबार से आयत करीमा तो खास है, लेकिन इसका हुक्म आम है, मुसलमानों को भी इससे बचना चाहिए और हुकूक के वाजिबा और जकात की अदायगी की जो है फिक्र करनी चाहिए। इसलिए तो उलमा लिखते हैं, आज अगर मुसलमान अपने मालों की मुकम्मल तौर पर जकात अदा कर लें तो कोई मुसलमान गरीब फकीर नहीं रहेगा। मुसलमानों के पास अल्लाह ने इतना माल दिया है, बचा बचा करके बैंकों में, खदानों में डिपॉजिट करके, फिक्स्ड डिपॉजिट के नाम पर मालों को जमा करके रखते हैं, अगर उन तमाम मालों की जकात निकालें तो कोई मुसलमान गरीब नहीं रहेगा। और ये सिफत देखिए सिखों के अंदर पाई जाती है कि अगर कोई सिख परेशान हो गया, गरीब हो गया, उसका कारोबार डूब गया, उसका नुकसान हो गया, तो दूसरे सिख लोग उसको पैसे दे करके उसके कारोबार को आगे बढ़ाते। हमारे यहाँ क्या है, अरे उसका कारोबार गया ना, जाने तो अच्छा है, खुशी की बात है, मर जाना, मिट जाना, सत्यानाश हो जाना, हमारी ये ख्वाहिश रहती है। लेकिन सिखों के अंदर देखिए कितना इत्तेहाद है, इत्तेफाक है कि उसका कोई भाई अगर नुकसान में आ गया, कारोबार उसका खराब हो गया, तो उसके दूसरे भाई लोग उसको उठाते। और हमारे अंदर खराबी क्या है, अगर हम किसी को बतौर कर्जा कारोबार के लिए पैसा दें, वो भी खा जाते और असल मार भी खा जाते, पूरा कारोबार सत्यानाश करके बैठ जाते वो। लेकिन उसके अंदर ऐसा नहीं है, वो लोग कारोबार करते, मेहनत करते, कोशिश करते, और जो पैसे देते थे उनके पैसों को वापसी के लिए भी वो लोग जो है एहतमाम करते। हम अगर किसी को कर्जा दे दें तो कर्जा लौटाने का तो नाम ही नहीं लेते, और अगर हम कह दें भाई देखो ये 10,000 रुपया दो कारोबार करो, तो वो 10,000 भी चले गए, उसका कारोबार भी चला गया। तो ये सिफत जो मुसलमानों की थी, आज दूसरी कौमों में ये सिफत और ये खासियत आ गई है। हम लोगों को भी चाहिए कि हम अपने मालों की ज़कात अदा करने का एहतमाम करें, बुख्ल से बचने की कोशिश करें। बुख्ल अल्लाह को बहुत ही ख़राब मालूम होता है, बुख्ल से अल्लाह ताला को नफरत है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बखील आदमी से अल्लाह मोहब्बत नहीं करते, बल्कि बखील आदमी से अल्लाह को नफरत है। बताइए कितनी बुरी बला है। तो बुख्ल से हम लोगों को भी बचना चाहिए। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हम सबको सुनने ज़्यादा बल्कि तौफीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्मा।